गर्मियों के दिन आ रहे हैं और महालक्ष्मी सेल्स आपके लिए तैयार है लेटेस्ट कंज्यूमर अप्लायसेस के साथ ब्रांडेड एयर कंडीशनर्स बेस्ट ब्रांड्स बेस्ट ऑफर्स के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में एयर कूलर जो आपके पूरे घर में ठंडी हवा से आपके दिन को और खुशनुमा बनाए सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर डबल डोर रेफ्रिजरेटर्स इन्वर्टर बैटरी डीप फ्रीजर विजी कूलर एलईडी टेलीविजन सेमी एंड एनफुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन वाटर प्यूरिफायर आर प्लस यूवी हा दा चक्की वॉटर डिस्पेन्सर्स वॉटर कूलर्स मिनी रेफ्रिजरेटर्स सब अप्लायन्सेस बेस्ट ब्रँड्स के बेस्ट ऑफर्स के साथ आपके लिए अवेलेबल आहे महालक्ष्मी सेल्स में पाकिस्तानमधील सिंध प्रांतात राहणाऱ्या हिंदू सिंधींवर मोठ्या प्रमाणात अत्याचार केले जात आहेत त्या अत्याचाराला त्रासून अखेर अनेक हिंदू सिंधी भाषिकांनी पाकिस्तान सोडत भारतात आश्रय घेतलाय मात्र नागरिकत्व घेण्याची प्रक्रिया ही किचकट आणि वेळ काढू आहे असं असताना हे सिंधी भाषिक हे भारताला आपला देश मानून इतबारे राहता राहत आहेत मात्र पहलगाम मधील अतिरेकी हल्ल्यानंतर विजावर राहणाऱ्या सिंधी भाषिकांना पुन्हा पाकिस्तानमध्ये परतण्याचे आदेश निर्गमित झालेत त्यानंतर या कुटुंबियांनी आमदार कुमार आयलन यांची भेट घेत आम्हाला पुन्हा त्या नरकात पाठवू नका अशी मागणी केली आहे आम्ही परत गेलो तर आमच्यावर मागच्या वेळी पेक्षा अधिक अत्याचार केले जातील अशी भीती त्या भी व्यक्त केली आहे त्यानंतर यांनी पंतप्रधान नरेंद्र मोदी मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस तथा बडा पोलीस अधिकाऱ्यांना पत्र लिहून या अश्रित सिंधी भाषिकांना मदत करण्याची मागणी केली आहे हे जो अचानक से हमारे कश्मीर गाती में में ने हमें मे को वहां पे बेलगाम में आके शूट आउट करके काफ़ी लोगों की जान गई जिसमें अट्ठावीस लोग वही टाइम मर गए कुछ लोग हॉस्पिटल में है इमीडिएटली सरकार ने आदेश निकाला कि हम पाकिस्तान को शोरेंगे नहीं आज यहाँ के कुछ लोग पाकिस्तान से हमारे हिंदू सिंधी समाज के कुछ लोग यहाँ पे आए हुए थे वो भी काफ़ी घबराए हुए थे क्योंकि ऐसा आदेश निकाला हम उनका पानी बंद करेंगे पाकिस्तान का वहां से जो भी जितने भी लोग यहाँ पे आए हुए हैं हम उनको सबको वापस भेजेंगे रिश्ता टूट जाएगा ट्रेनें बंद हो जाएगी सभी ट्रांसपोर्टिंग सब व्यापार बंद हो जाएगा ऐसा जो भी वाक़ चला तो पब्लिक में खलबली मच गई तो जो पाकिस्तान से सिंधी हिंदू आए हुए थे तो कुछ लोग तीन दिन पहले मेरे घर पे आए उन्होंने कहा कि हमारे घर पे पुलिस आ रही है बोलती कि अभी का अभी निकलो यहाँ से हम कैसे निकले हम तो परमानेंट वहाँ से एक दस पंद्रह दिन पहले शोर के पाकिस्तान से हम उल्लासनगर में आए हैं आज मेरा बेटा यहाँ पे रह रहा है हम लोग सोचा हम भी यहीं पे रहेंगे और पुलिस हमें जबरदस्ती कर रही कि आप जाइए मैंने इमीजिएटली परसों सवेरे ही उनको बुला के मेरे घर पे उनको कहा कि मैं सी साहब से बात करता हूँ और सी साहब से मैंने बात की उसके पहले मैंने हमारे जो खासदार शंकर लालवानी साहब है दिल्ली में मैंने बात की कि ऐसा ऐसा सिंधियों के लिए यहाँ पे फोर्स करके भेज भेजने के लिए कर रहे हैं तो उन्होंने कहा ठीक है मैं भी देखता हूँ हमारे दोस्तों मित्र विकी कुकरेजा जी जो नागपुर में रहते हैं उनको भी मैंने बताया तो उन्होंने कहा हमारे नागपुर में भी कुछ सिंधी समुदाय काफ़ी रहते हैं उनको भी यही आर्डर दिया गया कि यहाँ से आप नागपुर छोड़ो तो उन्होंने सीपी को बोल के आर्डर निकलवाया हमारे आदरण सी एम देवेंद्र फडनवीस साहब से भी उन्होंने बात की उन्होंने कहा कि मैं आज ही आर्डर निकालता हूँ और उनको रोकने के लिए बोलता हूँ इमीजिएटली मैंने यहाँ के सी साहब को भी मैंने थाना के सी साहब को बताया कि ऐसे ऐसे नागपुर के विक्की कुकरेजा ने मुझे कहा कि सी साहब आर्डर निकालेंगे और उनको यहाँ पे रिलीफ देंगे कि यहाँ से जाना ना पड़े इमीजिएटली उन्होंने डीसीपी ने बुला के उनका स्टेटमेंट भी लिया और उनको आज तक रिलीफ दिया है मुझे लगता है आगे चल के जितने भी लोग पाकिस्तान से सिंधी हिंदू आए हुए हैं पूरे देश भर में उनको ऐसा हम पूरा रिलीफ दिलाने का कोशिश कर रहे हैं हमारे आदरणीय प्राइम मिनिस्टर को भी हमने लेटर लिखने का किया है हमारे आदरणीय होम मिनिस्टर उनको भी यहाँ के सीएम साहब को भी एक डिप्टी सीएम साहब को सबको हम लेटर लिख के उनको बता रहे हैं कि हमारे जो सिंधी समुदाय यहाँ पे आए हुए हैं उनको वापस न भेजा जाए अगर वापस भेजेंगे वापस उनके पास पाकिस्तान में जुल्म होंगे तो न वो इधर के रहेंगे न उधर के रहेंगे खामखा उनकी लाइफ चली जाएगी क्योंकि वो भी एक परिवार वाले हैं तो उनको यहीं पे रहने का हम प्रयास कर रहे हैं निखिल चवान स्वानंद मीडिया उल्हास नगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा